ये जो है आपके वॉलमार्ट है, आपके रात के 8 बज रहे हैं और अभी जो है वो स्टॉर्म आने वाला है 2 घंटे में और काफ़ी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, लेकिन आप फिर भी देख सकते हैं कि यहाँ पे तो ज़्यादातर शेल्फ जो है वो भरे हुए हैं। सीरियल भी है ज़्यादातर और आपके ट्रैंगल्स भी हैं और कैंडी भी है, आपके ब्रेकफास्ट हेल्थी स्नैक्स भी हैं और इधर ड्रिंक्स भी हैं। तो लोग जो है वो शॉपिंग कर रहे हैं। लंच और चीज़ भी है। अभी देखता हूँ कि दूध और अंडे बचे हैं कि नहीं बचे ना। दूध और अंडे बचे हैं कि नहीं बचे यहाँ पे। टोटियास भी है, योगर्ट वगैरह भी है सब। तो तूफ़ान आने वाला है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें जो है वो आपके हैं। अंडे ज़्यादातर चले गए, अंडे खाली हैं। तो ये आज चौथा दिन है। आपके 3 दिन से बंद पड़े हुए थे। अभी आज पहली दफ़ा टेम्परेचर जो है वो फ्रीजिंग पॉइंट से ऊपर गया है। तो अब्दुल आया था, इसका ट्रक जो है वो आपके डिच में गिर गया ना, तो उसको निकालने के लिए जा रहे हैं। आपने पहले एक दफ़ा कोशिश करी तो नहीं निकला, ये सेकंड ट्राई है। सही भाई, ये आपके सामने अब्दुल का ट्रक है। Hey Abdurrahim, we should have gotten a winch from Walmart. ट्रैक्टर वाला हमारी हेल्प करने के लिए आ रहा है। आपको ट्रैक्टर वाले से हमने बोला है कि हेल्प कर दे। वो रोड साफ़ कर रहा था फ्री में ना, किसी किसान का ट्रैक्टर है, तो उसने बोला वो हेल्प कर देगा। आज 3 दिन के बाद सूरज निकला है माशाल्लाह, बड़ी तेज़ वो है रोशनी। और ये जो बर्फ़ थी वो एक्चुअली आइस वाली थी, ये सख्त जमी हुई है तो आपके घास के ऊपर भी। और आप देख सकते हैं कि टेम्परेचर जो है वो आपके -7 या -8 है काफ़ी 2 दिन से। तो लेकिन इंशाल्लाह कल बर्फ़ पिघल जाएगी। हम लोग 3 दिन से घर के अंदर बंद बैठे हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कि बर्फ़ जो है वो इतनी सख्त है कि आपके जूतों के निशान नहीं बन रहे। और इवन घास के ऊपर भी यहाँ पे स्टेप होते थे और ये सारी जो सीढ़ियाँ हैं ये नीचे वो जम गई हैं ना, और ये मैं स्लिप हो रहा हूँ आपके। और ये रोड पे आपको कोई पहियों के निशान नज़र नहीं आएंगे। मैं घास पे ज़ोर से पाँव मारने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि ये आपको दिख रहा है कोई रोड पे ट्रैफिक नहीं है।
3 दिन से जो है वो कि कोई गाड़ियाँ जो है वो नहीं चल रही हैं रोड पे।